दोस्तों, नमाज पढ़ते वक्त इन 5 बातों का ख़ास ख्याल रखा करें। जब हम नमाज के लिए खड़े होते हैं तो अपनी आँखों को बंद करना मकरूह होता है। जब हम नमाज के लिए खड़े हों तो हमारी नज़रें सजदे की जगह पर होनी चाहिए, क्योंकि मौत के बाद हमें इसी मिट्टी में जाना है। और जब हम रुकू में जाते हैं तो हमारी नज़रें पाँव के नाखून पर होनी चाहिए, क्योंकि वहीं से हमारी जान निकलनी है। और जब हम सजदे में जाएं तो हमें अपनी आँखों से अपने नाक को देखना चाहिए, क्योंकि मौत के बाद सबसे पहले नाक ही ख़त्म होगी। और जब हम बैठे हों दुआ के लिए तो हमारी नज़रें झोली की तरफ होनी चाहिए, क्योंकि हमारी झोली अभी भी खाली है और भर भी जाएगी तब भी खाली है।